हेलो दोस्तों, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ स्पीकर है, MZ का स्पीकर है ये M40 SP। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये स्पीकर कैसे चलता है। और इसको देखते हैं, ये रेड कलर का है, ये इसका ऑन ऑफ है, इसमें ऑन ऑफ है। ये C टाइप की डाटा केबल है, ये USB पोर्ट है जिससे कार्ड रीडर पेन ड्राइव सब चला सकता है। ये मेमोरी कार्ड का है, इसको देखते चला के हो गया ऑन। इससे वॉल्यूम बढ़ा सकते हो आप, इससे माइनस कर सकते हो। ये FM का है, इससे तुम रोक सकते हो गाने। थैंक यू।